इसी तरह आप वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन नल गिना रुक या तो जीना बोलते हैं गाना सुनने को गिना, गिना किसको बोलते हैं गाना सुनने को ये गाना सुनना दिल के अंदर जिना की बात पैदा करता है जिना के मादे को पैदा करता है एक और जगह फरमाया इन नल गिना इन्नल गिना युम बितुन निफाका ये जो गाने सुनना है ये निफाक को पैदा करता है दिल के अंदर निफाक को पैदा करता है दिल के अंदर जिना के मादे को पैदा करता है एक बंदा गाना सुनता है एक बंदा गाने सुनता है सुबह में गाने सुनता है रात में गाने सुनता है जब उसको वक़्त मिलता है गाने सुनता है उसको नहीं पता कि इस गाने की, की वजह से उसके दिल के अंदर जिना करने का मादा पैदा हो रहा है जिना करने का मादा पैदा हो रहा है सुनता रहा सुनता रहा सुनता रहा वो मादा बढ़ता गया वो मादा बढ़ता गया बढ़ता गया एक वक्त आया उससे जिना हो गया एक वक्त आया उससे जिना हो गया वजह क्या बनी गाने सुनता था वजह क्या बनी गाने सुनता था तो पता चला ये गाने सुनना जिना की तरफ लेके जाता है एक इंसान किसी लड़की की आवाज में गाना सुनता है एक इंसान किसी लड़की से बातें करता है ये आवाज़ का कानों में आना ये आवाज का कानों में आना उससे मुलाकात करने का शौक पैदा करता है ये आवाज़ का कानों में आना मुलाकात करने का शौक पैदा करता है वो मुलाकात करना जीना करने का शौक पैदा करता है ऐसा होता ही नहीं होता जब कोई इंसान कोई मर्द कोई आदमी किसी औरत से फोन पर बात करे किसी औरत से फोन पर बात करे तो ऑटोमेटिक उसके दिल के अंदर मुलाकात करने का जज्बा पैदा होगा कि मैं इसको देखना चाहता हूं आवाज तो बड़ी खूबसूरत है आवाज़ तो बड़ी खूबसूरत है ये खुद खुँछ कितनी खूबसूरत होगी खुद ब खुद शैतान उसके दिल में क्या बात डालेगा इससे मिलेगा जब मिलेगा तो फिर क्या होगा आखिर एंड क्या होगा जीना होगा तो ये गाने सुनना इंसान के दिल के अंदर जीना को पैदा करता है दर्स कुरान दर्स हदीस असलाही बयान फ़िकी मसाइल और वजाइफ के लिए मुफ्ती अबू बकर अंसारी के चैनल को सब्सक्राइब करें